ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀਓ ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸਹਿਬੰ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਪਰਮ ਸਨਮਾਨਯੋਗ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੇ ਗੁਰੂ ਸਵਾਰੇ, ਅੱਜ ਦੀ ਗੁਰਮਤਿ ਕਲਾਸ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰੀ ਭਰਨ ਵਾਲੇ ਗੁਰਸਿੱਖ ਬਿਨਾਂ ਪੈੜਾਂ ਨੂੰ ਜੀ ਆਇਆ। ਅਸੀਂ ਆਨੰਦ ਸੰਸਕਾਰ ਦੀ ਵਿਚਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਪਿਛਲੇ ਦੋ ਲੈਕਚਰਾਂ ਰਹੀ ਅਸੀਂ ਇਸ ਸੰਸਕਾਰ ਨੂੰ ਵਿਚਾਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਅੱਜ ਉਹਦਾ ਤੀਜਾ ਪਾਠ ਅਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਕੱਲ੍ਹ ਤੱਕ ਜੋ ਵਿਚਾਰ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਜਿਤਨੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਆਦਮੀ ਲੜਕੀ ਵਾਲਾ ਮੰਗਾਏ ਉਤਨੇ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਲੜਕਾ ਸਹੁਰੇ ਕਰ ਜਾਵੇ, ਦੋਹੇ ਪਾਸੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਗਾਏ ਜਾਣ ਅਤੇ ਵਧੇ ਗਜਾਈ ਜਾਵੇ। ਇੱਥੋਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਵਿਚਾਰ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਇੱਥੇ ਮਿਲਣੀ ਦੀ ਮਰਿਆਦਾ ਦਾ ਰਸਮ ਦਾ ਕੋਈ ਜ਼ਿਕਰ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪਰ ਨਾ ਹੀ ਮਿਲਣੀ ਦੀ ਕੋਈ ਰਸਮ ਗੁਰਮਤਿ ਵਿੱਚ ਕਿਤੇ ਲਿਖੀ ਗਈ ਹੈ। ਸਿਰਫ ਦੋਨੇ ਪਾਸੇ ਫਤਿਹ ਗਜਾਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਪੜ੍ਹਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਅਗਲਾ ਵਿਆਹ ਵੇਲੇ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀਵਾਨ ਲੱਗੇ। ਪਹਿਲੀ ਸ਼ਰਤ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਸੰਗਤ ਜਾਂ ਰਾਗੀ ਕੀਰਤਨ ਕਰਨ ਕੋਈ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਲੜਕਾ ਅਤੇ ਲੜਕੀ ਅਤੇ ਲੜਕਾ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਬਿਠਾਏ ਜਾਣ, ਲੜਕੀ ਲੜਕੇ ਦੇ ਖੱਬੇ ਪਾਸੇ ਬੈਠੇ। ਸੰਗਤ ਦੀ ਆਗਿਆ ਲੈ ਕੇ ਆਨੰਦ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਸਿੱਖ ਮਰਦ ਜਾਂ ਇਸਤਰੀ ਲੜਕੇ ਲੜਕੀ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਪਿਆਂ ਜਾਂ ਸਰਬਰਾਹਾਂ ਨੂੰ ਖੜਾ ਕਰਕੇ ਆਨੰਦ ਦੇ ਆਰੰਭ ਦਾ ਅਰਦਾਸਾ ਸੋਧੇ, ਫਿਰ ਲੜਕੇ ਲੜਕੀ ਨੂੰ ਗੁਰਮਤਿ ਅਨੁਸਾਰ ਕਿਸ ਧਰਮ ਦੇ ਫਰਜ਼ਾਂ ਦਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਕਰੇ। ਪਹਿਲੇ ਦੋਹਾਂ ਨੂੰ ਸਾਂਝਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਕਰੇ, ਇਸ ਵਿੱਚ ਸੂਹੀ ਰਾਗ ਦੀਆਂ ਲਾਵਾਂ ਦੇ ਭਾਵ ਅਨੁਸਾਰ ਪਤੀ ਪਤਨੀ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਨੂੰ ਜੀਵ ਅਤੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਮੂਨੇ ਉੱਤੇ ਢਾਲਣ ਦੀ ਵਿਧੀ ਦੱਸੇ। ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੇਮ ਦੁਆਰਾ ਏਕ ਜੋਤ ਦੋਈ ਮੂਰਤੀ ਹੋਣਾ ਦੱਸੇ। ਇੱਕੋ ਗ੍ਰਿਸ਼ ਧਰਮ ਨਿਭਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਆਪਣੇ ਸਾਂਝੇ ਪਰਤਾ ਕਾਲ ਨਾਲ ਇੱਕਮਿਕ ਹੋਣਾ ਜੜਾਵੇ। ਦੋਹਾਂ ਨੇ ਇਸ ਸੰਯੋਗ ਨੂੰ ਮਨੁੱਖਾ ਜਨਮ ਦੀ ਯਾਤਰਾ ਨੂੰ ਸਫਲਤਾ ਨਾਲ ਨਿਭਾਉਣ ਦਾ ਸਾਧਨ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ। ਦੋਹਾਂ ਨੇ ਇਸ ਸੰਯੋਗ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਪਵਿੱਤਰ ਅਤੇ ਗੁਰਮੁਖੀ ਜੀਵਨ ਜਿਉਣਾ ਹੈ, ਜੀਵਨ ਬਿਤਾਉਣਾ ਹੈ। ਫਿਰ ਲੜਕੇ ਅਤੇ ਲੜਕੀ ਨੂੰ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਵੱਖਰੇ ਵੱਖਰੇ ਗ੍ਰਸਤ ਧਰਮ ਦੇ ਫਰਜ਼ ਦੱਸੇ ਜਾਣ। ਇਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਫਿਰ ਲੜਕੇ ਦੇ ਕਿਹੜੇ ਫਰਜ਼ ਹਨ, ਲੜਕੀ ਦੇ ਕਿਹੜੇ ਫਰਜ਼ ਹਨ, ਉਹ ਸਿੱਖ ਰਹਿਤ ਮਰਿਆਦਾ ਦੇ ਇਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਦੀਵਾਨ ਲੱਗੇ। ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੀਰਤਨ ਹੋਵੇ, ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਕੀਰਤਨ ਸੁਣਨ ਲਈ ਬੱਚਾ ਬੱਚੀ ਬੈਠੇ ਹੋਣ, ਲੜਕੀ ਲੜਕੇ ਦੇ ਖੱਬੇ ਪਾਸੇ ਬੈਠੇ। ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਖਾਸ ਨਿਯਮ ਨਹੀਂ ਸੀ ਵੀ ਕਿਉਂ ਬਿਠਾਇਆ ਗਿਆ, ਕਿਵੇਂ ਹੋਇਆ, ਸੱਜੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬਿਠਾਇਆ, ਵੀ ਖੱਬਾ ਹੱਥ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਕਮਜ਼ੋਰ ਬਿਠਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਇਹ ਕੋਈ ਪਰੰਪਰਾ ਜਾਂ ਮਰਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਨਿਯਮ ਸੀ ਡਿਸਿਪਲਿਨ ਬਣਾਉਣ ਲਈ, ਜਿਵੇਂ ਖੱਬੇ ਹੱਥ ਤੁਰਨ ਦੇ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਸੱਜੇ ਹੱਥ ਤੁਰਨ ਦਾ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਇਹ ਮਰਿਆਦਾ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਬਣਾ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਫਿਰ ਲੜਕੇ ਲੜਕੇ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਪਿਆਂ ਦੇ ਸਰਬਰਾਹਾਂ ਨੂੰ ਖੜਾ ਕਰਕੇ ਆਨੰਦ ਦੇ ਆਰੰਭ ਦਾ ਅਰਦਾਸਾ ਸੋਧੇ, ਫਿਰ ਉਹ ਲੜਕੇ ਲੜਕੀ ਨੂੰ ਗੁਰਮਤਿ ਅਨੁਸਾਰ ਗ੍ਰਿਸ਼ ਧਰਮ ਦੇ ਫਰਜ਼ਾਂ ਦਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਕਰੇ। ਦੇਖੋ, ਵਿਆਹ ਦੇ ਵੇਲੇ ਇੱਕ ਪ੍ਰਣ ਹੈ ਜੋ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਲੜਕਾ ਲੜਕੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਜੀਵਨ ਭਰ ਵਿੱਚ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਵਿੱਚ ਇਕੱਠੇ ਰਹਾਂਗੇ। ਇਹ ਅਰਦਾਸ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ, ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦਾ ਸਾਥ ਦੇਣ ਦੀ ਗੱਲ ਵੀ ਉੱਥੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਇਸੇ ਸੰਕਲਪ ਨੂੰ ਧਿਆਨ 'ਚ ਰੱਖਦਿਆਂ ਜਿਹੜੀ ਜੋੜੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਸਪਸ਼ਟ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ
लावां दा पाठ जां परिक्रमा केवल रसम मात्र नहीं हन, सगों जीवन भर लई गृहस्थ आश्रम विच प्रवेश है। दोनों ने रल के जीवन का सफर तय करना, सुख दुख अमीरी गरीबी तंदुरुस्ती बीमारी एक दूजे का भरपूर साथ देना है। अपने जीवन के हर पल सांझे करदे एक दूजे के नाल सांझ पा के निर्मल भाव विच रहिंदिया होया और भले पुरखां की संगत करदिया होया सहज विच विचरदिया अपने लोग नूं ते असी एक नया मनुखा जीवन नूं ही सफल करना है। दो सिखां दे मिल विच संगत करदे शुभ गुणा की संभाल करदे अपने सांझे भगता पति परमेश्वर अकाल पुरख दे नाल आत्मक तौर पर एक विखाउणा है, जिसके लड़ सानू साडे धर्म गुरु जी ने लाया। तो इत्थे ये गल जिहड़ी सानू स्पष्ट होंदी है, ये गल समझाई जांदी है। फिर अगे एक जो दो मूर्ति की गल आई है, इसनूं असीं अगे अगे होर उचारदे जावांगे। एक जो दो मूर्ति की गल है वी धर्म पर ये ना आखियन बैर इकट्ठे होए, एक जोत दो मूर्ति धर्म पर कई ऐसो। गुरु अमरदास महाराज का वचन है, जीवन भर च विचरदे आ तुहाडे शरीर भावे अलग अलग हन, पर दोहां दी विचारधारक सांझ जिहड़ी है वह इको ही होनी चाहीदी है। यह नहीं भी एक दा मूंह पूर्व वाले पासे दूजे का पछम वाले पासे होवे, एक दे दूजे दे विचार कट्टण की गल ही हमेशा रहे, एक नूं दूजे नूं नीवा दिखाउण जां उच्चा अपने आप नूं उच्चा दिखाउण की गल रहे, यह फिर त्रेड़ पै जांदी। ਜਿਵੇਂ ਵੱਖ ਵੱਖ ਦੀਵੇ ਜਗਦੇ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲਾਟ ਨੂੰ ਨੇੜੇ ਕਰ ਦਿਓ ਤਾਂ ਇਕੱਠੀ ਇੱਕੋ ਹੀ ਲਾਟ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੱਖਰੇ ਵੱਖਰੇ ਸਰੀਰ ਜਿਹੜੇ ਦੋ ਪਤੀ ਪਤਨੀ ਦੇ ਹਨ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਚਾਰਾਂ ਦੀ ਸਾਂਝ ਜੇ ਜਗਦੇ ਹੋਏ ਦੀਵੇ ਦੀ ਲਾਟ ਵਰਗੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਨੇੜੇ ਕਰ ਦਿਓ ਇੱਕੋ ਹੀ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਦੋ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀਆਂ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਸੁਰਤ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਸਾਂਝੇ पति साझे भगता परम जोत परमेश्वर के नाल एकमिक रहना, गुरु साहब जी ने उन्होंने ही सफल गृहस्थी जोड़े का दर्जा बख्शा है, उन्होंने बख्शा है। इन कहें एक जोत दो मूर्ति की गल जिथे दसी गई है। तो एक जोत दो मूर्ति का भाव केवल शरीर की सांझ नहीं है, यह आत्मावां की सांझ है। आत्मावां दी सांझ जिहड़ी है वह जे होएगी तो गुरु गृहस्थ जीवन विच खुशी होएगी, आनंद होएगा, खेड़ा होएगा। इहनू ही आनंद कहा जाता है जदों आनंद दी आत्मावां दी सांझ बनती है, भाव विचारां दी सांझ बनती है। विचार आत्मक सांझ तो बिना गृहस्थी जीवन का बेरसी पिक्का झगड़ा लड़ाई यह हमेशा बनी रहती है। तो विचारां दी सांझ लई तां ही हो सकदी जे दोनों का इष्ट एक होवे। इसे वास्ते कहा गया सिख का विआह सिख नाल होवे। जदों दोनों का इष्ट पूजा एक नहीं होएगी फिर विचारां दी सांझ भी नहीं बनेगी। एक गुरु ग्रंथ साहब जी नूं पूजदा है, दूजा पत्थर नूं पूजदा है, एक अमृतधारी है दूजा टिक्के लावे, वो उत्थे विचारां दी सांझ हो ही नहीं सकती। उत्थे जे विचारां दी सांझ नहीं होगी फिर आपो विच खिचोतन शुरू हो जाएगी। एक कहिंदी है वर्त रखना, दूजा कहिंदा मैं रखन नहीं देना। विचारां दी सांझ दा होना बड़ा जरूरी है। जिहड़ी गल गुरु पातशाह जी ने इहदे विच दिसी एक जो दो मूर्ति दी गल जिहड़ी समझाई गई है, तो इत्थे इह गल सानूं स्पष्ट आ जिहड़ी स्पष्ट हो जांदी है बई इह एक जो दो मूर्ति तो बिना गृहस्थ जीवन की गड्डी सही ढंग नाल नहीं चलती। फिर लड़के लड़की नूं आपो अपने वक्खो वक्खरे गृहस्थ धर्म के फर्ज दसे जाण, वर नूं दस्या जावे कि लड़की वालिया ने तुहानूं ही सब तो चंगा वधीक जो वर का जान के चुनिया है,
आपने अपनी पत्नी नू अतरंगी जान के सारिया अवस्थावां विच इको जिहा प्यार करना है, वंड छकना है। इस दे शरीर ते इज्जत दे राखे तुसी हो, इस्त्री वर्त धर्म विच पक्के रहना, इस दे माता पिता दे संबंधियां नू अपने माता पिता दे संबंधियां दे बराबर जानना, ये सिख राज मर्यादा विच सानू पन्ना नंबर तकरीबन 24 दे उत्ते जो 2015 दा एडिशन छपया होया है लिखा हुआ मिलता है। पर पहला गल समझाई जाए कि ये गुरु कलाल गुरमुख सज्जन अज बीबी के मापे सतगुर सच्चे पातशाह की हजूरी विच अपने धी नूं आप जी दे लड़ ला रहे हैं। तुसी सदा इस नूं अपनी जीवन दी हिस्सा मन के अपने जीवन नाल दे नाल हमेशा लई इहदे नाल प्यार वाला वर्ताव करना है। अज तो ये आप दे लड़ लगी है, तुसी सदा इस दे सुख दुख नूं अपना दुख सुख जानना है, तन मन धन नाल इस नूं प्रसन्न रखने का यत्न करना है, तन मन धन नाल इस नूं प्रसन्न रखने का यत्न करना है। ये दस्या जावे कि वर नूं यह गल समझाई जाए, तुसा ने इस्त्री वर धर्म विच परपक रह के अपनी पत्नी नाल सारी जिंदगी वफादार निभाउणी है। जिथे अपनी पत्नी नूं भरपूर प्यार देना है, उत्थे भुल के भी किसी होर इस्त्री वल मंदी नज़र नाल नहीं वेखना, भैड़ी नज़र नाल नहीं देखना। याद यह रखना है कि अपनी इस्त्री त्याग के होरां नाल संबंध जोड़ने या होरां संबंध बनाने एक ऐसा व्यक्ति हमेशा ही खुआर ही हुंदा, केवल काम रस विच फस के इंद्री रस का प्रेरिया होया विखे ठगोरी ही खांदा है। उर जिरियो इंद्री रस प्रेरियो विखे ठगोरी खावत है, बिन हर काम न आवत है, जां सो राच मास तू लागे ओ मोणी महावत है। शब्द विच अगे जाके हुंदा उर जिरियो इंद्री रस प्रेरियो विखे ठगोरी खावत है, जहर खा रहा है, ठग बूटी खा रहा है, जिहड़े जीवन नूं ठग लैणा है। तो ये याद रख, अपनी स्त्री त्याग के होरां नाल संबंध बनाउण लई हमेशा खुआरी ही पल्ले पैंदी है, वह सिक्खी तो डिग जाता है, उन्हूं पतत कहा जाता है, सिक्खी तो डिग जाता है, जिस करके ना ही गुरु की बख्शिश ते ना ही गुरु की सीस जिहड़ी है मिलती है, ना ही गुरु की सीस का इंसान पात्र बन सकता, ते ना ही समाज दे विच उहदा सत्कार हुंदा है। जदों भेद खुलता है तोए तोए ही हुंदी है सारे पासे। तो ये गल भी समझाई जाए भी धन वड्याई इज्जत माल ये तो मुड़ के प्राप्त हो जांदियां, पर उच्चे अचरण रूपी तिड़किया होया भांडा सदा नहीं ही दागी हो जाएगा। गुरु पातशाह ने गुरबाणी राही भी यह गल सानूं समझाई है, एक बारी नहीं अनेकां बारी, जैसा संग बिशियर सो है रे तैसो ही ये पर ग्रह, भी सप दे संग वांगू है, घर की नार त्यागे अंधा, पर नारी सो काले धंधा, जैसे सिंबल देख सुआ बिकसाना, अंत की बार मुआ लपटाना। तो भाई गुरदास जी ने भी अपन वारा दे विच वार नंबर 11 की पौड़ी नंबर 29 दे विच गल दसी है, हों तिस घोर घुमाया पर नारी दे नेड़ ना जावे। फिर दसिया ये चौथी वार की तकरीबन 12वीं पौड़ी विच ये उपदेश है, हों तिस घोर घुमाया पर नारी दे नेड़ ना जावे। फिर 8वीं वार की 6वीं पौड़ी दे विच उपदेश किया गया, एका नारी जदी होए पर नारी थी भैन बखाने। फिर 11वीं वार की 29वीं पौड़ी च गल दसी गई, देख पराइया चंगियां मावां भैणां धीआं जाणे। ये भाई गुरदास जी ने भी सारी गल लिखी है। तो इत्थे इह गल समझ लैणी चाहीदी है बई सिख धर्म विच इस्त्री नूं बराबर रख्या गया है, सिख धर्म विच इस्त्री नूं दूजे मतां वांगू घटिया जां उहदे नाल घटिया विहार करन की गल नहीं कीती गई, क्योंकि इस्त्री अमृत छकन की अधिकारी है, अमृत छकाउण की अधिकारी है,
स्त्री तब्या बैठ सकती है, स्त्री पंजा भी शामिल हो सकती है। सिख धर्म स्त्री विद्या बराबरता है, बराबर डिग्रियां ले सकती है, ज्ञानवान बन सकती है, साझीवालता है, गृहस्थ की वड्डी गड्डी चलाने बराबर की हिस्सेदार है। सिख धर्म ने इस नूं कोई स्त्री जाति नूं बड़े सन्मान नाल वेख्या है ते बड़े सत्कार दे नाल देखा है। सो अपने पति उत्ते पूरा विश्वास रखदिया होया भरपूर सत्कार देना चाहिए है। तो पतिवर्त धर्म दे पत्नी वर्त धर्म की सिक्ख्या, इतने पति ते पत्नी दोवां लई गृहस्थ जीवन धर्म की पालना का उपदेश है। ज्ञानी साहब सिंह जी शाहबाद मारकंडिया ने एक बड़ी खूबसूरत उदाहरण दिंदे ने, जदों भी मैं उन्होंने एक दो बारी सुनिया आनंद कारजा के उत्ते, उन्होंने बड़ा सुंदर हवाला जिहा दिता। कहिंदे चंपा के फुल नूं किसी कवि ने पुछया कि तेरे को रूप भी है, रंग भी है, सुगंधी भी है, पर की कारण है कि भंवरा होर फुलां ते तां बैठदा है पर तेरे कोल नहीं आउंदा, की कारण? चंपा तुझ मैं तीन गुण, रूप रंग अरबास, औगण तू मैं कौन है, भंवर ना बैठे पास। तेरे च कहड़ा औगण है भी तेरे ते भंवरा आके बहता ही नहीं, भंवरा हर फुल ते जाता है, तेरे ते क्यों नहीं आता? तो कहते ने कि चंपा दे फुल ने जवाब बड़ा खूबसूरत दिता। कहला मित्र ठीक है, मेरे च रूप भी है, मेरे च रंग भी है, मेरे अंदर सुगंधी भी है, पर याद रख थां थां ते यारियां पाउण वाले इस भंवरे नूं मैं अपने उत्तों सुगंधी नहीं दे सकदी, अपने उत्ते बैठन नहीं दिंदी। चंपा तो फुल कहिंदा है भी मैनूं अपने उत्ते बैठन नहीं दिंदा, ना ही मैनूं बिठास, क्यों बिठा सकदा मैं इहनूं जिहड़ा थां थां ते यारियां पाउंदा फिरदा। तो इत्थे भी उन्होंने लिखिया है मित्र मुझ मैं तीन गुण, रूप रंग अरबास, जगह जगह के मीत को कौन बिठावे पास। ये ज्ञानी साहब सिंह जी शाहबाद मारकंडिया ने अक्सर आनंद कारज के उत्ते ये किसी कवि की रचना होगी जो सुनाते हैं, खूबसूरत है। गुरबाणी ने तो परत रै रूप ना पेखे नेत्र की गल कह दी, गुरबाणी ने पहले ये गल समझाई है परत रै रूप ना पेखे नेत्र। तो इस करके गुरबाणी ने जिहड़ी गल सानू समझाई है वो बहुत ही खूबसूरत है। भाई कान सिंह जी नाभा ने एक बड़ा सुंदर कविता लिखा है, औखी है शब्दावली, जिहड़ा कवि उन्होंने 1930 दे विच एक फुलवाड़ी मैगजीन छपिया सी, 1930 दे विच सितंबर दा अंक सी जिथों मैनूं रैफरेंस मिलिया। तो उहदे उत्ते ये जिहड़ा कविता उहनां दे भाई कान सिंह नाभा दा अपना लिखा हुआ कविता है जो मैं नोट ही किया है। विद्या में स्नेह गे काज में सुजानताई, बनी रहे श्रद्धा चित सदा दशमेश की, सदाचार प्रियमानी संजम उदार भाव, स्वच्छता उद्योग और प्रीति निज देश की, गुरु जन मान सम्मान मेहमानन को, वसे सभे गुण तोमे कृपा जगदीश की, पत प्रेम तेरो जप तब व्रत पूजा दान, तीर्थ स्नान हुए आशका ब्रजेश की। थोड़ी शब्दावली औखी है जिहड़े इहदे च वरती गई है, लेकिन भाव उहदा सारा इही है भी अपने इस धर्म दे विच प्रभुक्ता रहने। तो इत्थे जिहड़ी गल दसी गई है अपने जो इहदा वर नूं उपदेश करन दी गल जिहड़ी समझाई गई है, उत्थे इही दस्सिया गया वी अपनी पत्नी ते पूरा विश्वास रखदिआं, उहदा पूरा सत्कार, उसनों पूरा मान, उन्हों भरपूर प्यार देना है। तो ये पति नूं ये वर नूं ये गल जिहड़ी है ये समझाई जाती है, ये गल दसी जाती है। उस तो बाद है कन्या की गल आ जाती है, कन्या नूं भी उपदेश किया जाए, लड़की नूं उपदेश किया जाए, कन्या नूं दस्या जाए कि हे बच्ची भी गुरु पातशाह दे संगत की हजूरी विच आप नूं गुरमुख सज्जन दे लड़ लाया जा रहा है, आपने सदा इन्हां नूं अपना पति मंनदिआं होइआं मन करके बचना करके कर्मा करके जीवन भर इहदा साथ निभाउणा है, इसदे करके इन्हां नूं अपने प्यार ते श्रद्धा दा मालक भी समझणा है।
फिर जिहड़ियां बीबियां ये गुण धारण कर लैंदियां हन उहनां नूं जीवन विच गृहस्थी जीवन का सुख ही मिलता है। सतगुरु गुरु ग्रंथ साहिब जी के पावन 97 दे उत्ते एक वचन आउंदा है, सागरवंती सावड़ भागन पुत्रवंती सीलवंत सुहागन रूपवंत जा सुगड़ विचखण जो तर कंध प्यारी जियो। इन्हें अपने कंध प्यारी भावे अकाल पुरख वाहिगुरु लई है, पर इसे जो जीवन में भी असं लागू करते हैं, पति पत्नी के संबंधों में भी लागू करते हैं, तो उत्थे भी ये चीजा सानू देखने को मिल जाए। यह जो गुण हो गए तो दोनों का गृहस्थी जीवन सुखैला हो जाएगा। आचार वंत साई प्रधाने सब श्रृंगार बने तिस ज्ञाने सा कुलवंती सा सवराई जो फिर के रंग सवारी जीव, जिहड़ी पति फिर के रंग में संगरंगी हुई है सवारी हुई है। महिमा तिसकी कहना चाहे जो फिर मेल लई अंग लाए, जिन्हों फिर ने मेल लिया फिर सुहाग वर अगम गोचर ज नानक प्रेम सधारी जी। तो यह दसिया जाए जिंदगी बच्चे उतार चढ़ा आने रहे, इसलिए दुख सुख अमीरी गरीबी पति का भरपूर साथ देना है, सगो मैं मेहने ताने नहीं देने। तो यह गल भी दसी जाए, रुखो भोजन भूम सह सकी प्रिय संघ सुखी विहार। फिर यह एक निमाणे होने की गल भी दसनी चाहिए है, निम्रता की गल भी समझानी चाहिए है भी जेड़े निम्रता दे नाल अपने परमेश्वर की जब कंध की सेवा करती है फल जरूर मिलता है। इतने पति पत्नी दोनों लिए सांझा उपदेश है, कले पति लिए नहीं जां कले पत्नी लिए नहीं है। पति की आग्ञा करके बहन लई जिहड़ा शब्द आउंदा है कलंग राग दे विच, सतगुरु पातशाह या नड़िए मानड़ा काहे करे, उहदे च कुछ पंक्तियां आउंदियां ने, जाए पुछो सुहागनी वाहे किनी बाती शब पाईए, जो किश करे सो भला कर मानिए हिकमत हुक्म चुकाइए। अकाल पुरख दे दोनों ने मिल के अकाल पुरख दे भोग च रहना, पति ने पत्नी दे भोग च ते पत्नी ने पति दे भोग च रहना, जो किश करे सो भला कर मानिए हिकमत हुक्म चुकाइए। अपने हुक्म की गल हिकमत की गल मैं मेरे तो अलावा कोई नहीं, मैं ज्यादा पढ़िया तू घट पढ़ी, तू मैं ज्यादा पढ़ी तू घट पढ़िया, ये गल्लां गुरमत विच प्रवान नहीं हैं। जाकै प्रेम पदार्थ पाईए तो चरनी चित लाइए, तो चरनी चित लाइए, शो कहे सो कीजे तन मनो दीजे ऐसा परमल लाइए, ऐसा सुगंधी है जिहड़ी लानी है। एव कहे सुहागनी भैने इन्हीं बातें शो पाई है, ये है ढंग शव मिलन का अपने कंध के नेड़े होने का। बहुत ही ये सिक्ख्यादायक इस ये सू जीवन के तत्त मिलते हैं शब्द में जो अं पढ़ते हैं। पुराने समय के पुरातन बजुर्ग जोड़े हैं ये जो कई बार शब्द हजारे लिखा हों, इस पाठ का इस शब्द का पाठ भी दृढ़ता प्रतीक करते। मैं अपने माता जी ने भी पाठ करद सुनिया, जिथों ये शब्द आ मैनू खिच पई सी, ये शब्द कि भाव है। संघ तो बहुत लेट जाके आई पर बचपन च भी ये शब्द अपने को सुनते रहे, या नड़ीए मानदा काहे करे, बहुत ही रसदायक ये गल सू समझाई गई है शब्द के आनंद वाली गल। भाई नंद लाल सिंह जी एक गजल है, वो प्यार के एक रूप में जो वर्णन करते हैं बड़े कमाल दे लिखते ने नसीहता देने वाले नंद लाल, प्यार दा दम ना मार जो भी इस राह ते पैर रखता उस दे धड़ उत्ते सिर नहीं हुंदा। बहुत प्यारे बोल हन भाई नंद लाल जी दे गजल दे विच, अपनी होमे दा मतलब धड़ ते सिर ना हुंदा, मतलब अपनी होमे त्याग के पति प्यार ते पत्नी प्यार दे राह उत्ते तुरिया जा सकदा, चलिया जा सकता। तो इतने सिर का धड़ते सिर होने मतलब ये नहीं भी सिर ला के रख दिता, इतने मतलब नहीं है। ये बुल फजूल गोया अजिश्क मंजन तम को पान हद हदरी रा आर
आ के ना सर पाप, क्योंकि मैं आती नहीं फारसी, इस करके जिन्ने को मैं आती है उन्ना को मैं आप जी साझी कर दिती है। गलतियां अच्छ हो उच्चारण भी आप तो क्यों मैं पहले मंग रहा, पर क्योंकि अर्थ भाव है भी अपने आप को संबोधन करके क्या भी नसीहतां देने वाले आनंद लाभ एवं प्यार दियां फड़ां ना मार। प्यार करना है तो फिर सिर तर धड़ तो अलग करके आ भाव अपनी होमे का त्याग करके, जो प्यार की गल करनी है सचमुच जो प्यार में निबड़ना तो फिर होमे दे जिथे होमे है जिथे मैं उथे कभी भी प्यार नहीं होंगे, जिथे लालच है उथे भी प्यार नहीं होंगे। जब लभ तो नहीं क्या जिथे लालच है उथे नहीं कितों होना, जे है तो कूड़ा है। तो यह बाबा फरीद जी के श्लोकों में यह गल आई है भी नेह है तो फिर लालच नहीं है, जो लालच है तो नेह नहीं। एक दूजे का मुहब्बत है, मुहब्बत की कहानी है सारी। इतने पतिवरता पतिवरता धर्म में परिपक् रह गां तो करतार के भैने ना रहन वाली औरत आम तौर पर अक्सर भड़क जा फिर कोई मंत्रा गंत्रा पति वश कर दे कोई जादू टूने कई होर कुछ लंभ मार दया ने पर पल कुछ नहीं पता। गुरबाणी ने यह समझाया जाए भी पति वश कर ढंग यह नहीं है, गुरबाणी का पाठ करना आप भी करना परिवार को भी प्रेरणा देनी, सब तो उत्तम उत्तम टूणा यो ही है, उत्तम जादू यो ही है। सर्व सुखदाती है गुरबाणी, सर्व सुखदाता हर है जिहड़ी गुरबाणी की गल करते हैं। गुरबाणी पढ़ के ही पति दे निर्मल भव च रहना ते पति वरता स्त्री वांग श्रेष्ठ मंत्र ही हुई है साडे को, साडे को होर कोई मंत्र नहीं है, असी होर कोई मंत्र नहीं पढ़ते। इस गुरबाणी दे मंत्र नाल ही सारे कार्य सिद्ध हो जाते, भाव जीवन में सफलता मिलती है। जदों दे हुक्म विच रहना आ जाए, दुख सुख विच इको जिहा रहना आ जाए, अमीरी गरीबी च इको जिहा रहना आ जाए, जो कुछ करे सो भला कर मानिए हिकमत हुक्म चुकाइए की गल आ जाए, तो फिर उदासी कितने, फिर तो आनंद ही आनंद है। असल आनंद यह है, इनू आनंद कार्ज कहा जाता है। ये गल समझाणिया चाहिए हमें उस वेले जिड़िया आम तौर पर असं समझाते नहीं, अच्छे तो 15 मिनट के वो वीह मिनट सारा कुछ समाप्ति कर देते हैं। बच्चे बच्ची को जीवन की गल जी समझानी चाहिए है। तो एक जिहड़ा उपदेश सांझा है यह गल जी समझो समझावे तो गड्डी गृहस्थी सही चलेगी। ये भी गल दसिया जाए निबंध सुखर खबर गुण जेवा मणिया मंत यह त्रै भैने वेश कर ता वस्या भी कर। निबंध सुखर न्यू जाना किसी की वधीकी जर लेना, खबर गुण किसी ने माड़े बोल बोलो जर जाना, निबंध सुखर खबर गुण तो जबान मिठी रखनी, ये नहीं एक दिया दो सुना। जे किसी ने वधीकी कर भी ली है तो जरनी कुग्रिस्त है बोल कबोल हो भी जाए तो निबंध सुखर खबर गुण जेबा बनिया मन जबान मिठी रखनी। ये त्रै भैने वेस कर ये मेरी सत्संग रूपी भैन, जे कंत नूं मिलना है तो तभी, जे वड्डे कंत नूं मिलना है तो तभी, इन चीजा का होना जरूरी है। भाव मिलाप शरीरों तक नहीं है, ये तो होना ही है, औलाद होनी है, बच्चे हो ही जाने ने, यह चलता रहना काम। मिलाप आनंद आत्मावां का है, जो लोड़ है अज जो कुछ साढ़े समाज में हो रहा है गुरमत की सिक्ख्या देने की होर ज्यादा लोड़ है। अज रिश्ते टुट रहे हैं, चंगे चंगे अपने आप को गुरसिख पाने वाले परिवारों के भी तेड़ा दिस रही हैं, बच्चे बच्चियों के प्रॉब्लम आ रही है। कारण की है, किसी ना किसी पासे किसी ना किसी पासे जे लड़की गुरमत की सिक्ख्या है तो लड़के कोई नहीं, जे लड़के को है तो जे लड़की को नहीं है तो भी प्रॉब्लम है। तो एक पासे जे एक पासड़ काम नहीं है, एक पासड़ काम है भी एक सिक्ख्या सारी लड़की दे जाओ, ये सांझी सिक्ख्या है जो बच्चे बच्ची दोनों नूं दित्ती जाती है उस वेले आनंद कार्य के वेले, तो जी सिक्ख्या देनी बनती है।
तो पति सदा पत्नी दे ड्यूटी है भी अपने पति को हमेशा नेक सलाह दे, चुक चुका सस दियां गल्लां भैणां भरावां दियां गल्लां इहनां तों भरोसा पेगा जे सचमुच जीवन दे निर्वाह नूं असीं सुखी बनाउणा है। इह तां जदों नेक सलाह दित्ती जावे ना विरोधी भी साडे नाल कई वारी तुर पैंदे ने ते सचमुच नेक सलाह दित्ती जावे ते गृहस्थ जीवन दे सुख जिहड़ा है ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਤੋ ਪਤੀ ਅਤੇ ਉਸਦੇ ਸੰਬੰਧੀਆਂ ਨੂੰ ਸਦਾ ਨਿਮਰਤਾ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਸਤਿਕਾਰ ਕਰਨਾ, ਮਿੱਠਾ ਬੋਲਣਾ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਣੀ ਵੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ, ਸੰਬੰਧੀਆਂ ਦੀ ਵੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਵਿੱਚ ਅਸੀਸਾਂ ਨਿਕਲਦੀਆਂ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਵਿੱਚ ਅਸੀਸਾਂ ਹਨ। ਉਹ ਅਸੀਸਾਂ ਹੀ ਕਹਾਂ ਜੋ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਸਫਲ ਬਣਾ ਦਿੰਦੀਆਂ ਹਨ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਜਲੈਦ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਕੋਰੇ ਤੁਰੇ ਫਿਰਦੇ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਅੱਜ ਇੱਕ ਖਬਰ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਹੁਣੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਮੈਸੇਜ ਆਇਆ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਪਹਿਲਾਂ। ਇੱਕ ਸਕੂਲ ਹੈ, ਸਕੂਲ ਦਾ ਇੱਕ ਟੂਰ ਜਾ ਗਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਿਰਧ ਘਰ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਗਏ, ਬਿਰਧ ਆਸ਼ਰਮ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣ ਲਈ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ, ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਿਵੇਂ ਬਿਰਧ ਆਸ਼ਰਮ ਚੱਲਦੇ ਨੇ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਸਾਨੂੰ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਲੜਕੀ ਉਸ ਤਕਰੀਬਨ ਇਹ ਕਹਿ ਲਓ 7ਵੀਂ 8ਵੀਂ ਦੀ ਬੱਚੀ ਹੋਏਗੀ, ਉਹਨੇ ਜਦੋਂ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਬਿਰਧ ਆਸ਼ਰਮ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਗਏ ਤੇ ਉਹਦੀਆਂ ਚੀਕਾਂ ਨਿਕਲ ਗਈਆਂ। ਕਾਰਨ ਕਿ ਉਹਦੀ ਦਾਦੀ ਉਸ ਬਿਰਧ ਆਸ਼ਰਮ ਵਿੱਚ ਉਹਦੀ ਦਾਦੀ ਅੱਗੇ ਬੈਠੀ ਹੋਈ ਸੀ। ਉਹਨੂੰ ਘਰ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਵੀ ਤੇਰੀ ਦਾਦੀ ਕਿਸੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਸੰਬੰਧੀਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਗਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਉੱਥੇ ਰਹਿਣਾ, ਉਹਨੂੰ ਘਰ 'ਚ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਸੀ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖਿਆ ਬਿਰਧ ਆਸ਼ਰਮ ਵਿੱਚ ਦਾਦੀ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ, ਸੱਚਮੁੱਚ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਮਤਾ ਤਾਂ ਹੈ ਹੀ ਹੈ, ਭੋਲੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਬੱਚੇ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਲਈਏ। ਇਹ ਕਿਉਂ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਨੌਬਤ ਕਿਉਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ? ਕਸੂਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਕੌਮ ਤੇ ਵੱਡਾ ਦਾਗ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮਾਤ ਪਿਤਾ ਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਇਹ ਦਾਗ ਸਾਡੀ ਕੌਮ ਤੇ ਦਾਗ ਹੈ। ਬਾਹਰਲੇ ਦੇਸ਼ਾਂ 'ਚ ਤਾਂ ਬਹੁਤਾ ਰਿਵਾਜ਼ ਹੀ ਨਹੀਂ ਇਕੱਠੇ ਰਹਿੰਦਾ, ਇੱਥੇ ਵੀ ਹੁਣ ਰਿਵਾਜ਼ ਉਦੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰਬਲ ਹੋ ਗਿਆ। ਅਜੇ ਤਾਂ ਥੋੜ੍ਹੇ ਦਿਨ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਆ ਤੇ ਆਪੋ ਆਪਣੀ ਡਬਲੀ ਵੱਖਰੀ ਵੱਜਦੀ ਹੈ। ਖੈਰ ਮੇਰਾ ਵਿਸ਼ਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪਰ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸਾਨੂੰ ਬੱਚੇ ਬੱਚੀਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸਿੱਖਿਆ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਪਰਿਵਾਰਾਂ 'ਚ ਕਿਵੇਂ ਰਹੀਦਾ ਹੈ, ਪਰਿਵਾਰਾਂ 'ਚ ਕਿਵੇਂ ਵਿਚਰੀਦਾ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵੱਡਿਆਂ ਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਵੱਡਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਮਾਨ ਇੱਜ਼ਤ ਦੇਣਾ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਦੇ ਭਾਅ ਵਿੱਚ ਕਿਵੇਂ ਰਹਿਣਾ ਹੈ, ਪਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਵੇਂ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਣੀ ਹੈ, ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਸਿੱਖਿਆ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਕਿ ਪਰਿਵਾਰ ਸਾਡੇ ਸੁਖੀ ਰਹਿਣ। ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਭਾਵੇਂ ਲੜਕਾ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਲੜਕੀ ਹੈ, ਕਿਤੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਦੱਸਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਬੱਚਿਓ ਮਿੱਠਤ ਨੀਵੀਂ ਨਾਨਕਾ ਗੁਣ ਚੰਗਿਆਈਆਂ ਤਾਂ ਨੀਵੇਂ ਸੋ ਗੋਰਾ ਹੋਏ ਦੀ ਗੱਲ। ਬਸ ਨਿਊ ਜਾਣਾ, ਇੱਥੇ ਸਿਧਾਂਤ ਦਾ ਸਮਝੌਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਸਿਰਫ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਜਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਜੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਜਰਨਾ ਆ ਜਾਏ, ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਕੰਮ ਇਹ ਹੈ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਲਈ ਜਿਗਰਾ ਕਰ ਲੈਣਾ, ਝਗੜੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਦੂਸਰੇ ਨੂੰ ਅਹਿਸਾਸ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਵੀ ਮੇਰੇ ਬੋਲਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਇਸਨੇ ਪਤੀ ਨੇ ਜਾਂ ਪਤਨੀ ਨੇ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ। ਜਦੋਂ ਇਹ ਅਹਿਸਾਸ ਹੋਣਾ ਇਹ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਜੇ ਇੱਕ ਬੋਲਿਆ ਤਾਂ ਦੂਜਾ ਨਾਲ ਬੋਲ ਪਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਤਾਂ ਜੋ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਸਮਾਜ ਵਿੱਚ ਉਹ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੈ। ਤੋ ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਸਮਝਾਈ ਜਾਏ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਵੀ ਮੈਂ ਕਹਿ ਦਿਆਂ, ਮਾਂ ਬਾਪ ਤੋਂ ਵੱਖਰੇ ਹੋ ਕੇ ਆਪਣੀ ਕਿਰਤ ਬਿਰਤ ਕਰਕੇ ਗ੍ਰਸਤ ਚਲਾਉਣਾ ਕੋਈ ਗੁਨਾਹ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪਰ ਮਾਂ ਬਾਪ ਤੇ ਝੂਠੇ ਦੋਸ਼ ਲਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲੜਾਈ ਝਗੜਾ ਕਰਕੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਸੰਭਾਲ ਨੂੰ ਤਿਆਗ ਕੇ ਇਹ ਸਮਝ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਧਰਮ ਦੇ ਤੱਤ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਨਾ ਹੀ ਧਰਮ ਦੇ ਤੱਤ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਹਨ। ਜਿਤਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਚਾਰੀ ਕਰਦੇ ਫਿਰੀਏ, ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਅਸੀਂ ਧਰਮੇ ਬਣ ਜਾਈਏ, ਇਹ ਗੱਲ ਬਣ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ। ਇਹ ਗੱਲ ਜ਼ਰੂਰ ਸਮਝਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਜੀ ਦੀ ਵਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਮਾਂ ਪਿਓ ਪਰ ਹਰ ਸੁਣੇ ਵੈਰ, ਭੇਦ ਨਾ ਜਾਣੇ ਕਥਾ ਕਹਾਣੀ, ਮਾਂ ਪਿਓ ਪਰ ਹਰ ਕਰੇ ਤਪ, ਮਨ ਖੰਡ ਤੁਲਾ ਫਿਰੇ ਬਿਵਾਣੀ,
मां प्यो पर हर करे पूज देवी देवना सेवक माणी मां प्यो पर हर नावना अरसा तीर्थ घूमण वाणी मां प्यो पर हर करे दान बेई मन अज्ञान प्राणी मां प्यो पर हर वर्त कर मर मर जमे परम भुलानी गुर परमेश्वर सास न जाने। तो ये जी गल है ये सानू मां दसनी चाहिए जिहड़ी भाई गुरदास जी ने भी ये वार लिखी है मां प्यो पर हर सुने वैद भेद न जाने कथा कहानी। आप जी पढ़ सकते हो आप जी की स्क्रीन ते है। तो ये शिक्षा सानू बच्चों नू देने की लोड़ है गुरु परमेश्वर सार न जाने। जिहड़े बच्चे यह कुछ करते हैं मां प्यो नू छड्ड के भावें तीर्थ नहा लैण भावें जप तप कर लैण कहिंदे बेईमान हन अज्ञानी हन उन्हां नू कोई समझ नहीं है घर बार चार ये कह लिए गुरु परमेश्वर सार न जाने। इहो जिहा व्यक्ति जब मां जिहड़े बच्चे हन वह गुरु परमेश्वर की सार भी नहीं जान सकते। इस वास्ते जरूरी चीज़ है ये गल सारी समझाई जाए ये सारे गुण निम्रता मिठास सहनशीलता प्यार सेवा भावना दृढ़ता ये ता ही प्राप्त हो सकते हैं जो तुम अपने धर्म में दृढ़ हो भाव श्री गुरु ग्रंथ साहब जी की श्रेष्ठ सिक्ख्या अपने हिरदे दृढ़ किया जाए ये ता ही प्राप्त हो सकते हैं। इसलिए अज तुहानू असी ये बेनती करते हैं तकीद करते हैं क्योंकि आप जी ने सदा ही नितनिमी होकर गुरमत अनुसार चलदिया सेवा भावना वाले संजीवी जीवन धारनी होने जतन करना है। एक दसनी गल समझाणिया पैणगियां बच्चों अजक नॉलेज ज्ञान नहीं है इन्ना ता ही बच्चे जानते हैं जो जानते हैं तो होर पासे जानते हैं इन चीज़ों गुरमत की जी पढ़ाई है ये शायद असी भी बहुत ही नहीं की कि बच्चों की पालना पोषणा उस माहौल च करिए शायद ये जीवन के सू अज साडे समाज में आ रहा है इस तो असं बच सकते गलती किसी की हो मैं ये नहीं कह रहा भी गलती हमेशा लड़की की है या हमेशा लड़के की है गलती दोनों होती है दोनों पासे भी हो सकती है पर गुरसिख परिवार को जतन करना चाहिए है कि सेवा भावना वाला संजीवी जीवन अपने घर परिवार से गुरु पंथ प्रति गुरु पंथ प्रति अपन सारिया जिम्मेवारियों खूबसूरती निभा सीखना चाहिए। सत संतोख सदा सच पले सच बोले फिर पाए नानक विछड़ ना दुख पाए गुरमत अंक समाए जे ये गुण पले हो तो जिहड़ा साडा वर नूं दस्या जावे लड़की वालिआं ने तुहानूं सब तों वधीक जो वर चुनिया है ये आपां गल हो गई कन्या की गल भी आपां कर लई कन्या नूं दस्या जावे आप जी ने गुरु ग्रंथ साहिब दे हजूर ये सज्जन दे लड़ लाया जाता है आप जी नाल निर्मल भाव च रहिंदे होए इन्हां नूं भी अपने सारे प्रेम ते श्रद्धा का मालिक समझना दुख सुख देश प्रदेश अपने पति वर्त धर्म च पक्के रहना सेवा करनी इन्हां दे माता पिता संबंधियों नूं अपने माता पिता संबंधियों वांग जानना ये उपदेश दीआं गल्लां प्रवान होए करदे होए वर ते कन्या दोवें गुरु ग्रंथ साहिब जी अगे मत्था टेक पहली शर्त है हाँ ये प्रवान है ये प्रवान है दोनों मत्था टेकन ये दोनों उपदेश सुन के लड़का तो लड़की गुरु ग्रंथ साहिब अगे मत्था टेकन हुण इस समय उपदेश रूप में गृहस्थ जीवन की सफलता बारे जो गुरमत अनुसार दसिया गया है उहदे लई मत्था टेकिया जाता है ना कि कुछ अजिहा करना प्रवान करने लई कहा जाता जिहड़ा वह मानसिक तौर पर तैयार ही ना हो जा जब करन दे लई फैसला करने वाला जो दुविधा हो कई बार असी इहो जिहे काम भी करा लैंदे आ वायदा करो जी ए वायदा करो जी इस तरह करो जी जे इस समय दे उत्ते असी करा भी लईए सब कुछ प्रवान करने लई कह भी दिता जाए शर्त रख दिया जा मत्था तोड़ना टेक ही देना भावें अंदरों बच्चा बच्ची तैयार ना भी हो कई बार माहौल फिर कई ना खुशगवारी भी जो लफ्ज असं वरत रहे वह भी बन जाता है जिम्मेवारी फिर उपदेशक की है जो उपदेश कर रहा वो जिम्मेवारी है तो वचन समझाने वाले भी करड़े बोल नहीं बोलने चाहिए उन्होंने भी प्यार की बोली दे बोल समझाने चाहिए ने और वचन कर लग्या हमेशा सावधानी भी वरतनी चाहिए है
ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਐਵੇਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਅੱਗੇ ਮੱਥਾ ਟਿਕਾ ਕੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਇਹ ਵਹਿਦੇ ਜੇ ਨਾ ਲੈ ਜਾ। ਫਿਰ ਲੜਕੀ ਦਾ ਪਿਤਾ ਜੀ ਜਾਂ ਮੁਖੀ ਸੰਬੰਧੀ ਲੜਕੀ ਦਾ ਪੱਲਾ ਲੜਕੀ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਫੜਾਵੇ ਤੇ ਤਾਬਿਆ ਬੈਠਾ ਸੱਜਣ ਸੂਹੀ ਮਹਿਲਾ ਚੌਥਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਲਾਵਾਂ ਦਾ ਪਾਠ ਸੁਣਾਵੇ। ਅਗਲਾ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੇ ਚ ਹਿੱਸਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਵਰ ਤੇ ਕੰਨਿਆਂ ਜਾਂ ਬੱਚੇ ਬੱਚੀ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਇਹ ਸਾਰਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਦੀ ਪ੍ਰਵਾਨਗੀ ਵਜੋਂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਅੱਗੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲੜਕੀ ਦਾ ਪਿਤਾ ਜਾਂ ਉਸਦੀ ਗੈਰ ਹਾਜ਼ਰੀ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਹੋਰ ਸੰਬੰਧੀ ਲੜਕੇ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਉਹਦਾ ਪੱਲਾ ਫੜਾਵੇ। ਅੱਗੋਂ ਫਿਰ ਲਾਵਾਂ ਦਾ ਪਾਠ ਸੁਣਾਵੇ, ਸੂਹੀ ਮਹਿਲਾ ਚੌਥਾ ਵਿੱਚ ਦਿੱਤੀਆਂ ਲਾਵਾਂ ਦਾ ਪਾਠ ਸੁਣਾਵੇ। ਚੌਥੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਉਚਾਰਨ ਕੀਤਾ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਹੈ, ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਸੰਗ੍ਰਹਿ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਸੰਗ੍ਰਹਿ ਹੈ ਚਾਰ ਅੰਕਾਂ ਦਾ। ਲਾਵਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਸਿਰਲੇਖ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਹੈਡਿੰਗ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਤਤਕਰੇ ਵਿੱਚ ਕਿਤੇ ਲਾਵਾਂ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ, ਸਿਰਫ ਇਹਨੂੰ ਨਾਮ ਪੰਥ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਲਾਵਾਂ ਦਾ ਪਾਠ। ਤੋ ਪੰਥ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਕਰਕੇ ਇਹ ਨਾਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਛੇ ਛੇ ਤੁਕਾਂ ਹਰ ਪਦ ਹਰ ਅੰਕ ਦੀਆਂ ਹਨ ਔਰ ਚਾਰ ਇਹਦੇ ਟੋਟਲ ਪਦ ਹਨ। ਇਹਨਾਂ ਚਾਰ ਪਦਾਂ ਵਿੱਚ ਹੀ ਚਾਰ ਲਾਵਾਂ ਰਾਹੀਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਲਈਏ ਸੰਸਾਰਕ ਤੇ ਅਧਿਆਤਮਕ ਉਪਦੇਸ਼ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਵਰਣਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਇਹ ਪਵਿੱਤਰ ਸ਼ਬਦ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਪਾਵਨ ਅੰਕ 773 774 ਦੇ ਉੱਤੇ ਸੁਸ਼ੋਭਿਤ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਲਈ ਇਕੱਲੀ ਇਕੱਲੀ ਲਾਮ ਦਾ ਭਾਵ ਸਮਝਣ ਦੇ ਲਈ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਮਾਂ ਲੱਗੇਗਾ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਕਿਤੇ ਵੱਖਰੇ ਲੈਕਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਖਰੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਸਿਰਫ ਇੱਥੇ ਸੰਤੂਕ ਮਾਤਰ ਹੀ ਗੱਲ ਅੱਜ ਕਰਨੀ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪ੍ਰਵਿਰਤੀ ਕਰਮ ਕੀ ਹੈ, ਵਿਰਾਗ ਕੀ ਹੈ, ਸਹਿਜ ਕੀ ਹੈ, ਚਾਓ ਕੀ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਮਝਣ ਵਾਲੀਆਂ ਹਨ ਜੋ ਇਸ ਸ਼ਬਦ ਵਿੱਚ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਹਨ। ਚਾਰ ਅੰਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਖਰੇ ਵੱਖਰੇ ਵਿਚਾਰ ਜਿਹੜੇ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਹਨ, ਤੋ ਉਹ ਇੱਕ ਵੱਖਰਾ ਟੋਪਿਕ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਵੱਖਰਾ ਹੀ ਟੋਪਿਕ ਅਸੀਂ ਰੱਖ ਕੇ ਉਹਦੀ ਵਿਚਾਰ ਕਰੀ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਾਂ ਹੋਰ ਫਿਰ ਕਰਾਂਗੇ। ਇਹਨੂੰ ਅੱਗੇ ਤੋਰੀਏ, ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਖਾਸ ਗੱਲ ਆਏਗੀ ਜਿਹੜੀ ਆਮ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੰਨੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ ਤੇ ਨਾ ਹੀ ਉੱਥੇ ਅਮਲ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਬਹੁਤ ਵਿਸਤਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਹੁਣ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਰਿਵਾਜ ਬਣਿਆ, ਬਦਲ ਗਿਆ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਪੜ੍ਹਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਗਈ। ਉਹ ਹੈ ਹਰੇਕ ਲਾਮ ਦਾ ਪਾਠ ਹੋਣ ਮਗਰੋਂ ਅੱਗੇ ਵਾਰ ਤੇ ਪਿੱਛੇ ਕੰਨਿਆਂ, ਵਰ ਦਾ ਪੱਲਾ ਫੜ ਕੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਚਾਰ ਪਰਿਕਰਮਾ ਕਰਨ। ਪਰਿਕਰਮਾ ਕਰਨ ਸਮੇਂ ਰਾਗੀ ਜਾਂ ਸੰਗਤ ਲਾਵਾਂ ਨੂੰ ਕਰਮ ਅਨੁਸਾਰ ਸੁਰ ਨਾਲ ਗਾਈ ਜਾਣ ਅਤੇ ਵਰ ਕਦਿਆਂ ਹਰ ਇੱਕ ਲਾਮ ਮਗਰੋਂ ਮੱਥਾ ਟੇਕ ਕੇ ਅਗਲੀ ਲਾਮ ਸੁਣਨ ਲਈ ਖੜੇ ਹੋ ਜਾਣ। ਕੱਲ ਵੀ ਕੁਸਚਨ ਆਇਆ ਸੀ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਬੂਲਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਕੁਸਚਨ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਪਰ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਕੋਲ ਤਰਲੇ ਲਈ, ਮਿਹਨਤ ਲਈ, ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਸਾਡੇ ਗ੍ਰਿਸ਼ਤੀ ਜੀਵਨ ਦੀ ਸਫਲਤਾ ਰੱਖਣ। ਜਿਹੜਾ ਮੰਗਤਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਉਹ ਕਦੀ ਵੀ ਇਸ ਬੈਠ ਕੇ ਨਹੀਂ ਮੰਗਦਾ, ਭਿਖਾਰੀ ਨੇ ਕਦੀ ਦੇਖਣਾ ਹੱਥ ਅੱਡ ਕੇ ਮੰਗਦਾ, ਤਰਲੇ ਕਰਕੇ ਮੰਗਦਾ। ਭਾਵੇਂ ਰੱਜਿਆ ਹੋਵੇਗਾ ਤਾਂ ਵੀ ਉਹਦਾ ਸੁਭਾਅ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਮੰਗਣਾ ਇਵੇਂ ਹੀ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕੋਰਟ 'ਚ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਮੁਜ਼ਰਮ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਜੱਜ ਦੇ ਅੱਗੇ ਬੈਠਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਜੱਜ ਆਪਣੀ ਕੁਰਸੀ ਤੇ ਬੈਠਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਮੁਜ਼ਰਮ ਹਮੇਸ਼ਾ ਬਾਹਰ ਕਟਹਿਰੇ 'ਚ ਖੜਾ ਹੁੰਦਾ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਆਏ ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ 'ਚ ਸਫਲਤਾ ਲਈ, ਬੇਨਤੀ ਕਰਨ ਲਈ, ਤਰਲਾ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ। ਇੱਥੇ ਬੈਠ ਕੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮਰਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਕਿਹਾ ਖੜੇ ਹੋਣਾ। ਜਦ ਪਹਿਲੀ ਲਾਮ ਦਾ ਪਾਠ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣਾ ਉਦੋਂ ਖੜੇ ਹੋ ਜਾਣਾ, ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਸੱਜੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਪਰਿਕਰਮਾ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਫਿਰ ਪਹਿਲੀ ਲਾਮ ਦੀ ਸਮਾਪਤੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਗਲੀ ਲਾਮ ਦਾ ਪਾਠ ਸੁਣ ਕੇ ਖੜੇ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਅਨੰਤ ਕਾਰਜ ਦੇ ਚਾਰ ਲਾਵਾਂ ਦੇ ਪਾਠ ਤੱਕ ਜਾਂ ਪਰਿਕਰਮਾ ਕਰਨ ਤੱਕ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਚੱਲੇਗਾ ਤੇ ਚੱਲਣਾ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਤਦ ਕਿ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ
सब तो वड्डे सुप्रीम हैं, उन्होंने सामने प्यार सत्कार भावना श्रद्धा ये सारा कुछ असी लैना है। तो इत्थे हुण थोड़ा जिहा आपां विचार कर लईए, दसना जरूरी है कि गुरु पंथ के हुक्म अनुसार ये गल जरूरी है कि हरेक लाभ के पाठ के मगरों लड़का तो लड़की गुरु ग्रंथ साहब जी की परिक्रमा कर। पहली गल, कई जगह के उत्ते असी अजें देखा है बैठे बैठे ही आनंद कार्ज करा दिता जाता, कई जगह के उत्ते बैठे बैठे ही आनंद कार्ज करा दिता, खड़े होने की भी लोड़ नहीं समझी जाती, जो कि राज मर्यादा की उलंघना है, राज मर्यादा विच उहदा जिक्र नहीं है। केवल पाठ सुनना ते परिक्रमा ना करनिया ये साडा आप हुदरापन है, साडी अपनी सियाणप है, अज्ञान की अज्ञानता भरी कार्रवाई है। क्योंकि लाम का अर्थ ही यह है कि विआह समय की परिक्रमा जा फेरा, लाम का अर्थ यही होंगे। इस विच ध्यान रखना भी जरूरी है कि हरेक परिक्रमा कर समय लड़की लड़के दे पिछे चले, यह कि संकेत है सानू दस्या गया है रहत मर्यादा दे विच। हाँ, इस तो पहला भी मैं बेनती करनी भुल गया कि जिथे आया सी पल्ला फड़ाउण दी गल आई सी, लड़की दे पिता जां मुखी संबंधी लड़के दा पल्ला लड़की दे हाथ पावे, कितें नहीं लिखा होया वे पल्ले तेंडी लागी दा जिहड़ा गायन किया जाए, ना ही पंथक मर्यादा विच कितें दर्ज लिखा होया। जिहड़ा शब्द असीं मिलदा समझ लिया उही असीं उत्थे लिया के जोड़ दिता। फिर आनंद कारज तो बाद विआह होया मेरे बावला दे कितें नहीं लिखा होया, पूरी आसा सी पूरी मनसा सी कितें नहीं लिखा होया, ये शब्द पढ़ने चाहिए ने। तुसीं आप जी सामने रहत मर्यादा पई है, स्क्रीन नूं पढ़ के देखो कितें लिखा होया। बड़ी संखेप जी ते बड़ी सरल रही थी, बड़ी भावपूर्त साडी मर्यादा है जो सिख रहत मर्यादा है। तो इत्थे ये लिखा होया भी उन्होंने पिछे चले, हुण ये अगे चले पिछे चले, असीं हुण दलीलां में दलीलों वाला धर्म नहीं है, ना ही दलील देना कभी गुरु गल मनी जाती है। पंथ तक निजम बना दिता गया, बस निजमावली अनुसार ही असी मनना भी है तो उत्ते पहरा भी देना। गुरु ग्रंथ साहब दीआं परिक्रमा सज्जे सदा खब्बे तो सज्जे करन दी ही प्रवानगी है, ते सानू मैं पहले बेनती कर दिती है कि सज्जे हथ रख के गुरु ग्रंथ साहब जी नूं परिक्रमा करनिया। परिक्रमा केवल चार ही करनिया हन, केवल चार, कोई पंज नहीं जां सत नहीं, कोई सत फेरे वाला इत्थे वधार नहीं है, क्योंकि सतगुर ने जिहड़ा शब्द उचारण कीता उहदे अंक ही चार हन। इस करके चार तीन होंदे, चार पंज तीन की गल कर लैंदा, पर क्योंकि अंक चार हन इस वास्ते चार की गल ही इत्थे कीती गई है। लावां दा पाठ सुन समय आम तौर ते बच्चा बच्ची बैठे रहिंदे हन जां बैठ जांदे हन, जबकि गुरु ग्रंथ पंथ के हुक्म अनुसार इस समय जोड़ी नूं लावां दा पाठ खड़े होके ही सुनना जरूरी है। तो जरूरी है लावां दा पाठ खड़े होके सुनना। आप जी नूं बार बार गल मैं दोहरा रहा इस करके कि सानूं इन्हां चीज़ां दे उत्ते पहरा देण दी लोड़ है। तो इस तों बाद है उपरंत मत्था टेक के अपनी थां ते बैठ जा। हुण देखो कितें लिखिआ वी होर शब्द गायन कीता जाए, सिद्धा लिखिआ रागी सिंह जां आनंद कराउण वाला आनंद साहिब दीआं पहिलीआं पंज पौड़ियां ते अंतली पौड़ी दा पाठ करे, फिर आनंद दी समाप्ति दा अरदासा सोधिआ जावे ते कड़ाह प्रशाद वरताया जावे। लावां दे पाठ ते परिक्रमा होण तों बाद जोड़ी श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी नूं मत्था टेक के बैठ जावे, आनंद दीआं पहिलीआं पंज पौड़ियां ते अखीरली पौड़ी पढ़ी जावे। फिर होने तो बाद आनंद कार्ज की संपूर्णता का पहले आरंभ का अरदासा सी, हुण तरवार का ते आनंद कार्ज की संपूर्णता का अरदासा जिहड़ा है वह किया जाता है, फिर कड़ाह प्रसाद जिहड़ा है वह वरताया जाता है। हुण इत्थे ध्यान देने वाली गल यह है भी सिख रहत मर्यादा च कितें भी सिर सिरा सुनाउणा जां सिक्ख्या सुनाउणी
ਜਾਂ ਗੀਤ ਗਾਉਣੇ ਜਾਂ ਝੂਠ ਬੋਲ ਕੇ ਪੈਸਾ ਇਕੱਠਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਕਵੀ ਸੱਜਣ ਆ ਕੇ ਖੜੇ ਹੋ ਜਾਣ, ਆ ਸਿੱਖਿਆ ਦੇ ਲਾਲ ਆ ਕੇ ਰਵਾਈ ਜਾਣ, ਨਾਲ ਕਿਤੇ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਿੱਖਿਆ ਤਾਂ ਜੋ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੋ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਉਸ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਕੋਈ ਹੋਰ ਸਿੱਖਿਆ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੀ ਸਿੱਖਿਆ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਚੋਂ ਅੱਜ ਪ੍ਰਚਾਰਕ ਨੇ ਜਾਂ ਤਾਬਿਆ ਬੈਠੇ ਗ੍ਰੰਥੀ ਸਿੰਘ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਹੋਰ ਕੋਈ ਸਿੱਖਿਆ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਫਿਰ ਆ ਝੂਠੀਆਂ ਸਿੱਖਿਆ ਪੜ੍ਹਨੀਆਂ ਤੇ ਨਾਲ ਸਾਰੇ ਖਾਨਦਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਲਿਆ ਕੇ ਲਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਲੜੀ ਪਰੋ ਲੈਣੀ, ਇਹ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਮਰਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਹ ਸਿਰਫ ਪੈਸੇ ਇਕੱਠੇ ਕਰਨ ਦਾ ਹੀ ਕੋਈ ਵਸੀਲਾ ਜਾਂ ਜਾਪਦਾ ਹੈ, ਹੋਰ ਕੁਛ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਇਸ ਸਮੇਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੁਛ ਸੱਜਣ ਖੜੇ ਹੋ ਕੇ ਲੈਕਚਰ ਕਰਨ ਲਈ ਵੀ ਵਿਖਿਆਨ ਕਰਨ ਲਈ ਵੀ ਖੜੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹ ਅਸਲ ਚ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਸੁਧਾਰ ਤੋਂ ਖਾਲੀ ਹਨ, ਸੱਖਣੇ ਹਨ। ਹੋਰ ਕੋਈ ਲੈਕਚਰ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਈ ਪਰੰਪਰਾ ਜਾਂ ਮਰਿਆਦਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਅਜਿਹਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਿਸ ਨਾਲ ਮਰਿਆਦਾ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰਤਾ ਦੀ ਉਲੰਘਣਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਐਸਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਤੋ ਬੜੀ ਸਪਸ਼ਟ ਜੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਚਾਰ ਪ੍ਰਕਰਮਾ ਇਹਦਾ ਮੁੱਖ ਅੰਗ ਹਨ ਆਨੰਦ ਕਾਰਜ ਦਾ। ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਇਹਨੂੰ ਚਾਰ ਲਾਵਾਂ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ। ਇਹ ਲਾਵਾਂ ਪ੍ਰਕਰਮਾ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨਾ ਕੁਦਰਤ ਦਾ ਇੱਕ ਐਸਾ ਨਿਯਮ ਹੈ ਜੋ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਹਰ ਧਰਮ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਕਿਸੇ ਵੀ ਪਦਾਰਥ ਦੇ ਛੋਟੇ ਕਰਨ ਨੂੰ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜੋ ਬਿਨਾਂ ਉਹ ਦੇਖਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਆਪਣੇ ਖੁਰਦਬੀਨ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਦੇਖਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਮਾਈਕਰੋਸਕੋਪ ਨਾਲ ਦੇਖਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਖੈਰ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰਕਰਮਾ ਕਰਦਿਆਂ ਲਾਵਾਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਲੈਣੀਆਂ ਹਨ ਕਿ ਗੁਰੂ ਪ੍ਰਤੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਮਰਪਣ ਹੋਣਾ ਹੈ, ਸਮਰਪਣ ਹੋਣ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰਨਾ ਕਿ ਇਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਤੂੰ ਹੀ ਮੇਰਾ ਤੁਰਾ ਤੇ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਧੁਰੇ ਦੁਰੇ ਘੁੰਮਣ ਵਾਲੇ ਹਾਂ। ਇਸੇ ਢੰਗ ਨਾਲ ਹੀ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਦੀ ਅਸੀਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਤੋ ਇਹ ਆਨੰਦ ਕਾਰਜ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਦੇ ਸਿਰਲੇਖ ਹੇਠਾਂ ਹੀ ਮੱਧ ਹੈ ਉਹਦੀ ਵਿਚਾਰ ਆਪਾਂ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਵਿਚਾਰਾਂ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਈਆਂ ਭੁੱਲਾਂ ਦੀ ਆਪ ਪਾਸੋਂ ਖਿਮਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ। ਇਸ ਤੋਂ ਅਗਲੀਆਂ ਵਿਚਾਰਾਂ ਅਸੀਂ ਅਗਲੇ ਹਫ਼ਤੇ ਕਰਾਂਗੇ। ਪਿਆਰ ਸਤਿ ਫਤਿਹ ਦੀ ਸਾਂਝ ਕਰੋ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।